इत्थे साडे गले खराब ने ते साडे गले खराब ने। चाहिदा सी मरियम नूं साडे लई भी कोई जैट त्यारा तैयार कर दी। 800 बंदा एक त्यारे च बहिंदा ते आंदी आओ तुहाडा भी इलाज करा के लिया। साडा नक वगदा है। असीं पाकिस्तान दे शहरी नहीं, पंजाब दे शहरी नहीं, पर वो स्पेशल त्यारा लैके पहुँच गई। क्यों जी? उसका गला खराब। वो डड्डू चार्जर का भी गला खराब है, वो भी चले गए। हाय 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 हाय, इन्ना मजमा बैठा है। गल सुनो और बोलो, तानू नारोवाल डॉक्टर जवाब देंदे ने इनू लाहौर लै जाओ, तो असीं लाहौर रहने, सानू आंदे नू घर लै जाओ। सच्ची गल कर रहे हैं। असीं जेड़े हस्पताल जाइए उत्थे वेंटीलेटर नहीं। लाहौर जना हस्पताल च 8 वेंटीलेटर। तो मैं डॉक्टर नू आख्या व्हाट इज़ दिस, ये क्या है? तो कहने लगा जी ये एडा वड्डा हस्पताल ते 8 वेंटीलेटर। तो मैं उन्होंने कहा भी, मैं आख्या भी ये 8 वेंटीलेटर ने। ओए ब्लैक सूट, तू मोबाइल वेखना है कि मैनू वेखना है? छिंतर जी तू हैगी तो मोबाइल च अखां टुनियां ने, जे च पाए नू जल्दी कर। मैं उदों दा तेनू वेखन दिया तुरे, एक नज़र मेरे तक नहीं आई है। मैं हैरान हाँ, मोबाइल च लगा उदों दा। मेरी गल दा ही तू बेड़ा भाता है। इन्ना मजमा बैठा। बोलो 8 वेंटीलेटर ने जना हस्पताल। मैं डॉक्टर ने पूछया कि जनाब ये 8 को रखे ने एडा वड्डा हस्पताल? आंदा जनाब मिले ही इन्हें। तो मैं आख्या फिर ये किदे नू शिफ्ट कर दे जे वेंटीलेटर जड़ा बंदा हुंदा साह दा खत्म होया हुंदा। तो कहंदे जनाब जेड़ा 40 तो थल्ले उन्होंने पाईदा, जेड़े 40 तो उत्ते उन्होंने कहीदा तुसीं खां ढालिया नारोवाल च, की करना तुसीं अल्लाह को। कल्ला दी कसमें इंजी क्या उन्हें। ये लम्हा पिकरिया बिहाड़ी में गया तो वहाँ 1 वेंटीलेटर, वो भी पंजाबी जुगाड़ वाला। तेसी बिहाड़ी डिस्ट्रिक्ट है। हुण दसो साडे मुल्क की सेहत का हाल है कि तानू आंदे ने लाहौर लै जाओ, तो लाहौर वालों आंदे ने घर लै जाओ। तो जेड़े डॉक्टर सियाने ने ना, अल्लाह माफ़ करे, इन्हां दा भी अल्लाह को एक अलग मकाम होना है। इस सियासतदानों आंदे ने इन्हां नूं लंदन लै जाओ, इन्हां नूं अमरीका लै जाओ। सच्ची गल कर रहे हैं। ओए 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 मैं कुछ झूठ बोले यार? साड़ियाँ जाना कीमती नहीं? हाथ खड़े करके बोलो, साड़ियाँ जाना कीमती नहीं? साडे गले कीमती नहीं? और फिर कुदरती गल है, ये जदों इकतदार चाहुंदे ने ना, उदों कन भी ठीक, अखां भी ठीक, कलेजा भी ठीक, ओजरी भी ठीक, पित्ता भी ठीक, दिल भी ठीक, बाजू भी ठीक, कमर भी ठीक, जनाब जी हर शहर ठीक। तवज्जो भाई प्लीज़, कमर भी ठीक, कलेजा भी ठीक, हाथ भी ठीक, गिट्टे भी ठीक, पैर भी ठीक, हाथ भी ठीक, अखां भी ठीक, दिमाग भी ठीक, कलेजी भी ठीक, पित्ता भी ठीक, छाती भी ठीक, गुर्दे भी ठीक। जूनी हुकूमत लैनी है ना तो नैप पैनी है। मेरा लक खराब, मेरे कान खराब, मेरिया अखां खराब, मेरी कमर खराब, मेरा फलाना खराब, मेरे पैर खराब, मेरा जिगर खराब, मेरे सैल खराब। इहदा मतलब है सब कुछ ठीक है पर नीयत खराब। ऐना मजमा बैठा, ईमान ना दसो जिस मुल्क च शराफिया बाहरों इलाज कराए असी नारोवाल च मरीए तो फिर जनाब सानू गिले का देने। असी सीधा लफज कहने नासर मदनी तो इस बात का हुण कैल हो गया है, ये बनारसी ठग्गां तो बचो। अल्लाह कोई नेक हुक्मरान दवे सलामी, ते जिन्हों अपनी कबर की भी फिक्र होवे ते अवाम की कबर की भी फिक्र हो। जिन्हों अपनी दी नहीं फिक्र उन्हें तुहाडी की करनी। अल्लाह सोने समोग नूं मगरों ला बारिश पा ते साडे गले बचा, अगली तो जहाज च बह के चलेगी, सानू अल्लाह दी सुबरत। जे मेरे ते नहीं भेजदा ते ये लैजन बंदे इंज दे भी ईमानदार हुंदे। मैनू पै गया डाका ते वो डाकू मैनू राज खिलार के आंदे ने। मैं जो थले उतरिया ना, हुण तुहानू पता डाकुआं दे सामने बंदा बोलदा नहीं, आंदा या अल्लाह जान बख्शी करा दे। वो मैं उतरिया थले गड्डी चोरी करके तो वह मैनू वेख के आंदे ने ईमानदारी नाल सब कुछ कढ़ दो। ते मैं हस पिया। वो मैनू आंदे ने हसे क्यों जे? मैं काम ही बड़ा ईमानदारी वाला। मैं इदू वड्डा ईमानदारी वाला काम ही कोई नहीं गा भी ईमानदारी नाल कहंदा जी सब कुछ कढ़ दो। बोलो किहदे नाल कढ़ दो? अच्छा अगली गल बड़ी वड्डी है। उन्हें मैनू सियान लिया एक बंदे ने विचों भी इत्थे मदनी साहब ने, उन्हें पैसे मैनू दिते मोड़।
मैं कहा नहीं यार तुसी भी जरूरतमंद हो, मैनू भी जलसे तो मिले कल होर मिल जाएंगे, अद्धे तुसी रख लो अद्धे मैं ले लेना, अद्धे मैं देते उन्होंने। मैं कहा मैं समझू भी जलसे वाले इन्ने ही दिते ही, वो अद्धे देते उन्होंने। अच्छा हुण जो मैं गड्डी च बहन लगा ना, सीमा सूमा उन्होंने मैनू देतियां ते मैनू आंदे ने एक तुहाडे कोल दुआ कराउणी। यार बह जाओ अंदर 2 मिनट बैठ जाओ प्लीज़, अल्लाह तुहानू जज़ा दे, तुहाडी सस सारी उम्र तुहानू छोटा गोश्त खुआए ते गोभी दे नेड़े ना। ए बूहा खोलो जरा, बूहा खोल दो। वो ना मैं गड्डी च बहन लगा, मैं गल मरूदा वाली सुना रहा सा ना कि ईमानदारी किसी को रह नहीं गई। वो मैनू ना बुजुर्गो, तुहाडा की नाम सी? भाई सखावत, सखावत है ना भाई सखावत। वो मैनू ना गड्डी च बहन लगे आंदे खलो खलो खलो, मैं या अल्लाह कोई फिर भैड़ी ना पै जाए। कहते जी खलो गल सुनो, मैं आखा सुनाओ। पुत्र बह जाओ, पुत्रो अल्लाह का वास्ता बह जाओ। वो तुम की चरखा कतना है, इंज फिर के बह जाओ, इंज बवो जिवें शेख रशीद बैठा है। आ किन्ने तुसी बैठे गल सुनने वाली सी। वो मैनू कहन लगे मौलवी जी एक दुआ करो। मैं कहा कोई धी पुत की दुआ करानी होनी है, या कोई आखना होना भी साडे भी अल्लाह ला ठीक कर दे ते असीं एक काम छड्ड दईए। आंदे दुआ करो पिछों चंगी मुर्गी आवे। मैं ला बेड़ा गर्क मेरे कोलों करवाओ। भी दुआ भी केड़ी करवाउण लगे ने भी पिछों मुर्गी चंगी आवे। हुण ते ब्रायलर मुर्गी अंतरी एडी महंगी हो गई, 1000 नूं लग गई है। हुण ब्रायलर खाना औखा हो गया है। मेरा यार फहीम इन्हें ते छोटा ही खुआया ना, अल्लाह उम्र च बरकत। फिर मसले पुछदे ने मौलवी ट्रोजर च नमाज हो जाती है? मैं कहा अगले दी हुंदी है, पिछले दी नहीं हुंदी है। ट्रोजर पा के मसीह ते तुरे फिरदे रहिंदे। तवज्जो करो बच्चों, तवज्जो करो, गल सुनो। हाँ जी अवतार साहब नासर मदनी कदी लोग याद करनगे। हजरत साहब मैं नवे नवे टिकटॉक ते आईडी बनाई ना, ते मौलवियां मेरा मजाक डाया, ले ये टिकटॉक स्टार है, हुण सारे मौलवी उत्ते खे खा रहे हैं, सारे खा रहे, सारे आईडियां बना ली, सारे बनाइया कि नहीं? कई चुप हो गए ने, सारे बना लिया फेसबुक ते आड़ियां बना लिया। जो मैं ना है ना भी फेसबुक ते तबलीग करो, ले ले फेसबुक हुण तस्वीरां बना बना के स्टाइलां नाल ते लाउंदे ने। क्यों जी? अल्लाह दी कसम मौलवियां दे मैं मेकअप वालियां तस्वीरां वेखियां ने इश्तिहारां ते, जदों आम वेखीए ना ते ध्यान आउंदी है भी ये होई। ते जो मैं इन्होंने आना होना है ना भी फेसबुक ते तबलीग करो, टिकटॉक ते करो, कहना होना है ना, ते उदों आंदे ही ले नासर मदनी टिकटॉक ते आउंदा, नासर मदनी टिकटॉक ते आउंदा। चलो मैं ते टिकटॉक ते तुहाडे तो पहलों आया ते इन्ने मुंडे मैनू जानन लग पे। जे तुसी मेरे नाल उदों रल के आउंदे, उधरों शैतान दा पैगाम आउंदा, इधरों रहमान दा पैगाम जांदा। असी मौलवियों नूं बीमारी, पहलो रेडियो आया सी उत्ते फतवा ठोकिया, फिर रेडियो ते आप बह गए, फिर पहलो टीवी आया, टीवी ते ही फतवा ठोकिया, फिर टीवी ते आप बह गए। बोलो ते मैं सारे नूं कहांगा फतवा ना ठोकिया करो। ऐप माड़ी नहीं हुंदी, टीवी माड़ा नहीं, ओदे विच उन्हां ने तुहानूं रिमोट दिता है, वो बटन नप्पो ते अपनी मर्जी दा चैनल ला लो। बोलो अपनी मर्जी का चैनल ला लो, कुरान ला लो, काबा ला लो। पर साडे मुसलमान मुल्क च मैं करोने के दिन सर्च की, सुनो आशिकान रसूल, हुणे मैं तुहानूं कहां ना सड़क ब्लॉक करनी है तो तुम सारे आखना चलो हुणे चलो चलो। ते करोने के दिन इन्हां नूं वेल मिली ना भाई अब्दुल भाई साहब, इन्हां नूं वेल मिली लोकां नूं, इन्हां सब तो ज्यादा गंद वेख्या पाकिस्तान वाले। सर्च आइए पूरी दुनिया कि सब तो ज्यादा गंद जिन्ना वेख्या वो पाकिस्तानियों ने वेख्या। ते पाकिस्तानी फिर आंदे नहीं असीं आशिकान रसूल आ। वो चलियो, सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से। हजूर दे आशिक हो ते तुहाडा नाम उच्चिया सफा च आवे, गंद वाली सफ च ना आवे। अगर हजूर दे गुलाम हो, हजूर दे गुलाम ओ सी बिलाल अबशी, चलदा जमीन ते ही चलने दी आवाज जन्नत च सुनाई देंदी सी। इत्थे साडे गले खराब ने,
ਤੇ ਸਾਡੇ ਗਲੇ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਕੋਈ ਜੈਟ ਤਿਆਰਾ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀ। 800 ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਤਿਆਰੇ 'ਚ ਬਹਿੰਦਾ ਤੇ ਆਂਦੀ ਆਓ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂ। ਸਾਡਾ ਨੱਕ ਵਗਦਾ, ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਨਹੀਂ, पंजाब ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਨਹੀਂ, पर वो स्पेशल त्यारा लैके पहुँच गई। क्यों जी? उसका गला खराब, वो डड्डू चार्जर का भी गला खराब है, वो भी चले गए। हाय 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 हाय, इन्ना मजमा बैठा है। गल सुनो, ओए बोलो, तानू नारोवाल डॉक्टर जवाब देंदे ने इनू लाहौर लै जाओ, ते असीं लाहौर रहने ते सानू आंदे नू घर लै जाओ। सच्ची गल कर रहे हैं। असीं जेड़े हस्पताल जाइए उत्थे वेंटीलेटर नहीं, लाहौर जनाह हस्पताल 8 वेंटीलेटर। तो मैं डॉक्टर नू आख्या व्हाट इज़ दिस, ये क्या है? तो कहन लगा जी ये एडा वड्डा हस्पताल ते 8 वेंटीलेटर। तो मैं उन्होंने कहा भी, मैं आख्या भी ये 8 वेंटीलेटर ने। ओए ब्लैक सूट, तू मोबाइल वेखना है कि मैनू वेखना है? छिलतर